वैद्य जी करनाल की तरफ से आप सबको सुख शांति का आशीर्वाद। जैसा कि हमारे भारत में, हिंदुस्तान में सर्दी का प्रकोप बढ़ गया है, सर्दी बढ़ गई है, इसके साथ साथ सर्दी जुकाम खांसी शुरू हो जाती है। इसके लिए देखिए 5 से 10 ग्राम प्राणा गुड़ और 2 से 10 ग्राम अदरक मिलाकर खाने से, या फिर आधी कटोरी दूध में 2 से 10 ग्राम काली मिर्च और 1 से 5 ग्राम तक हल्दी उबाल कर लेने से सर्दी में लाभ होता है। देखिए नींबू का रस और गर्म पानी में मिलाकर रात को सोते समय पीने से सर्दी मिटती है। लेकिन अपने वैद्य की सलाह जरूर कर लें, अपने बुजुर्गों की सलाह जरूर कर लें। इसके अलावा जो है गर्म दूध में 1 से 2 ग्राम पीसी सौंठ मिलाकर एवं अदरक की 2 से 20 रस में 2 से 20 ग्राम रस में 1 चम्मच शहद मिलाकर दिन में 2-3 बार लेने से सर्दी में लाभ होता है। आपको जौन सा भी प्रयोग अच्छा लगे आप कर सकते हैं। इसके अलावा रात के समय सरसों का तेल को गाय के घी को गुनगुना गर्म करके या फिर गाय के घी को गुनगुना करके नाक द्वारा 1-2 बूंद लेने से नज़ला जुकाम नहीं होता है, वह मस्तिष्क स्वस्थ रहता है। प्रयोग करके देखिए। मेरे चैनल वैद्य जी करनाल को देखते रहिए घरेलू चीज़ों के लिए, वह शेयर करते रहिए ताकि सबका फायदा हो, सबका भला हो। धन्यवाद आज का वीडियो देखने के लिए।